दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये लंबू बैठा होता है। तभी यह लड़की उस लंबू को देखकर अपनी लिपस्टिक से इस कार के शीशे पर अपना नंबर लिख देती है और इस लंबू को कॉल करने के लिए इशारा करती है। वह लंबू खुश होकर अपने कमरे में मोबाइल उठाने के लिए भागता हुआ जाता है। सब ये छुटकू देख लेता है और इसको एक खुरापाती आइडिया आता है और पास में रखे टेबल को उठाकर कार के पास जाता है और फिर उस लिपस्टिक को उठाकर नंबर को बदल देता है और फिर नंबर को बदलने के बाद अपनी जगह पर वापस आ जाता है। तभी यह लंबू अपना मोबाइल लेकर आता है और उस नंबर पर कॉल करता है और कॉल करने के बाद इस लंबू के साथ क्या हुआ उसे जानने से पहले अगर आप इस तिरंगे का थोड़ा सा भी सम्मान करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यह लंबू उस लड़की को अपने घर पर बुलाता है। फिर उस लड़की का तो पता नहीं, लेकिन यह मोटी आ जाती है। इसे देखकर इस लंबू के होश उड़ जाते हैं, जिसे देखकर ये छुटकू नाचने लगता है।